दो चिड़िया एक दिन पार्क में घूमने आते हैं। दोनों देखता है पार्क के टेबल पर एक अंडा पड़ा रहता है। दोनों देखकर सोचता है। फिर एक चिड़िया बोलता अंडा लेकर चलते हैं और अपने घोंसला में रखेंगे। फिर अपने चोंच में दबाकर अंडा को लेकर उड़ जाता है और अपने घोंसले में लाकर रख देता है। कुछ दिन तक अंडा के ऊपर चिड़िया बैठता है। फिर एक दिन अंडा हिलता है, फिर अंडा फूट जाता है और एक सांप का बच्चा निकलता है। सांप का बच्चा चिड़िया को अपना माँ समझने लगता है और उसके साथ खेलता है। चिड़िया भी अपना बच्चा समझकर उसके साथ खेलता है।